शायद उसे पता चल गया था मेरे दिल में जो बात थी, वो मेरी आंखें पड़ गया था जो मैंने खुद से छुपा रखी थी। मेरी पहली पोएट्री ब्रेकअप के ऊपर थी और आज की पोएट्री इनकम्प्लीट लव स्टोरी है। अब समझ आ गया था कि इश्क अधूरा क्यों है, क्योंकि किस्मत का बनाया रंग ही यूं है। जानते हो, प्यार बिना इजहार किए परवान चढ़ जाता है। दिल शब्दों की बोली सुने बिना भी छिपे अल्फाज समझ जाता है। प्यार जब होता है तो तुम मुस्कुराते हो, प्यार जब होता है तो तुम हजार सपने देखते हो। मैं वो लड़की थी जो अपनी ही दुनिया में मस्त थी, मैं वो लड़की थी जो झल्ली सी चुलबुली सी थी। कॉलेज की कैंटीन में एक दिन मेरी सहेली ने मुझे उससे मिलवाया था। उस दिन हमारी बातें कुछ खास तो नहीं हुई, लेकिन उस दिन हमारा एक परफेक्ट बॉन्ड बन गया था जिसका टाइटल हमने जूनियर और सीनियर का दे दिया था। सोशल मीडिया के ज़माने की हमारी दोस्ती नई फेसबुक और स्नैपचैट से शुरू हो गई, जस्ट एज ए फ्रेंड का अपना ये टाइटल वन साइडेड लव तक चला और हमें उन बातों में दिन रात का पता ना चला। कभी कभी तो मैं उसकी व्हाट्सएप डीपी निहारती थी और कभी कभी बार बार स्नैपचैट स्टोरीज देखा करती थी। उन दिनों सिर्फ यही काम रह गया था मुझे और कोई दूसरा नाम सूझता ही नहीं था। कॉलेज में तो हम अनजाने बने घूमते थे, लेकिन चुप चुप के एक दूसरे को ढूंढते थे। शायद उसे पता चल गया था मेरे दिल में जो बात थी, वो मेरी आंखें पड़ गया था जो मैंने खुद से छुपा रखी थी। उसने पूछा भी था मुझसे मेरे दिल का हाल, लेकिन कुछ कहा ही नहीं गया मुझसे कि तू मेरा लगता क्या है। लगा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा और वो मेरा अपना बन जाएगा, पर अफसोस है कि खुशियों को ना नज़र बहुत जल्दी लगती है, क्योंकि ये बेहद कमज़ोर होती हैं। जो बनती तो पक्के इरादों से हैं, लेकिन रहती तो जज्बातों में है। फिर एक रोज़ कुछ ऐसा हुआ कि ना मैं उसकी ना वो मेरा हुआ। बातें छोटी और मुलाकातें भी कम होने लगीं। कुछ इस तरह हमारी दूरियां बढ़ने लगीं। डर डर के पूछ लेती हूँ हाल उसका कभी कभी, जो तब मेरा था लेकिन अब मेरा नहीं। लेकिन इस रंग में चेहरे पढ़ना सीख गई थी मैं इश्क के करतब का ये अजीब सा खेल सीख गई थी मैं। अब समझ आ गया था कि इश्क अधूरा क्यों है, क्योंकि किस्मत का बनाया ये रंग ही अधूरा है। थैंक यू।